मित्रों, रात को आपके घर के आसपास अगर कुत्तों की आवाज आती है, कुत्ते भौंकते हैं, कुत्ते रोते हैं, तो वो आपसे कुछ कहने आए हैं, आपको कुछ संकेत देना चाहते हैं, आपको कुछ बताना चाहते हैं, आपको आपके भविष्य के बारे में समझाना चाहते हैं। मित्रों, जो संकेत कुत्ते देने आए हैं, वो संकेत अच्छे भी हो सकते हैं और बहुत ही ज्यादा बुरे भी, क्योंकि कुत्ता मात्र एक ऐसा जीव है जिसको भूत, प्रेत, पिशाच, आत्माएं, यहाँ तक कि यमराज भी स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। मित्रों, कुत्ता आपका भविष्य तक बता सकता है। इस छोटे से वीडियो में हम जानेंगे कुत्ते का रोना, आवाजें निकालना क्या संकेत देता है। नंबर 1, मित्रों, अगर आपके घर के सामने या फिर थोड़े से आसपास कहीं पर भी कुत्ता ऊपर की तरफ मुंह करके रोता है, भौंकता है, चिल्लाता है, तो ये आपके लिए चिंता का विषय है, क्योंकि आपके घर में कोई भूत, प्रेत, पिशाच, आत्मा या फिर नकारात्मक शक्ति मौजूद है। अब बचेंगे कैसे? शक्ति मौजूद है, पक्का है, लेकिन बचने के लिए आपको जोर जोर से हनुमान चालीसा का पाठ करना है। पूरे घर के अंदर आवाज जानी चाहिए, ताकि वो नकारात्मक ऊर्जा घर में कहीं भी छिपी हो, वहां से 9-2-11 हो जाए। नंबर 2, मित्रों, अगर कुत्ता आपके घर के सामने लड़ते झगड़ते हैं, तो ये बुरा संकेत है। आपके घर में बहुत ही जल्दी ग्रह कलेश होने वाला है। नंबर 3, मित्रों, अगर कुतिया अपने बच्चे को दूध पिलाते हुए दिखे, तो ये बहुत ही शुभ संकेत है। कहीं से अचानक धन प्राप्ति होने वाली है। जो भी नया काम आप करने वाले हैं, उसमें आपको सफलता के संकेत हैं।